नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो थोड़ी अलग थोड़ी मुश्किल होने वाली है। आज मैं करने जा रहा हूं 10 मिनट का साइलेंट चैलेंज। सुनने में यह चैलेंज बहुत आसान लगता है, लेकिन जब आप सच में इसे करने की कोशिश करते हो तो पता चलता है कि बिना बोले रहना कितना मुश्किल होता है। इस चैलेंज में मुझे पूरे 10 मिनट तक बिल्कुल भी नहीं बोलना है। अगर मेरे मुंह से एक भी शब्द निकल गया या कोई आवाज आ गई तो उसमें जो मैं चैलेंज हार जाऊंगा। इसलिए आज मुझे अपने आप को पूरी तरह कंट्रोल करना पड़ेगा। सच बताऊं तो हम लोग रोज इतनी बातें करते हैं कि भी सोचते ही कि बिना बोले रहना भी एक चैलेंज हो सकता है। लेकिन आज मैं को टेस्ट करने वाला हूं कि क्या मैं सच में 7 मिनट तक बिल्कुल शांत रह सकता हूं या नहीं। मजेदार बात यह है कि आप लोग भी इस चैलेंज को मेरे साथ ट्राई कर सकते हो। वीडियो देखते समय कोशिश करना कि आप भी 7 मिनट तक बिना बोले रह सकते हो। अगर आप बोल गए तो समझो आप भी चैलेंज हार गए। कभी कभी ऐसा होता है कि हम खुद से कहते हैं कि बिल्कुल नहीं बॉयज, लेकिन फिर अचानक कोई मजेदार बात याद आ जाती है और हंसी निकल जाती है। कई बार कोई छोटा सा मजाक कभी हमें बोलने पर मजबूर कर देता है। इसलिए ये चैलेंज जितना आसान लगता है उतना होता नहीं है। मुझे भी थोड़ा डर लग रहा है कि कहीं बीच में हंसी ना आ जाए या मैं गलती से बोल न दूं। लेकिन आज मैं पूरी कोशिश करूंगा कि इस चैलेंज को पूरा कर सकूं। अगर आपको ऐसे मजेदार और अलग तरह के चैलेंज वीडियो पसंद आते हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, क्योंकि आगे भी मैं ऐसे ही नए मजेदार चैलेंज। अब सच में सोच रहा हूं कि 7 मिनट तक बिना बोले रहा कैसा लगे। शुरू में शायद लगे, लेकिन धीरे धीरे मुश्किल जरूर होने वाला है। कई बार ऐसा होता है कि जब हमें बोलने से मना किया जाता है तभी सबसे ज्यादा बोलने का मन करता है। कभी कभी हम अकेले बैठे होते हैं फिर भी खुद से बातें करने लगते हैं, लेकिन आज ऐसा कुछ नहीं करना है। आज मुझे बस शांत रहना है और खुद को कंट्रोल करना है। मुझे लगता है कि इस चैलेंज का सबसे मुश्किल हिस्सा हंसी को कंट्रोल करना है, क्योंकि अगर अचानक हंसी आ गई तो आवाज निकल सकती है और फिर चैलेंज खत्म। इसलिए आज मुझे अपनी हंसी भी रोकनी पड़ेगी। सच बताऊं तो अभी से थोड़ा अजीब लग रहा है। जब हम वीडियो बनाते हैं तो लगातार बोलते रहते हैं, लेकिन आज मुझे बिल्कुल चुप रहना है। कभी कभी ऐसा भी होता है कि जब हम चुप रहते हैं तो दिमाग में बहुत सारे ख्याल आने लगते हैं। छोटी छोटी बातें याद आने लगती हैं और फिर हमें हंसी भी आने लगती है। शायद इस चैलेंज में वही सबसे बड़ा टेस्ट है, खुद को कंट्रोल करना।
मैं सोच रहा हूं कि अगर मैंने ये चैलेंज पूरा कर लिया तो सच में अच्छा लगेगा, क्योंकि ये दिखने में आसान लेकिन करने में मुश्किल है। वैसे अगर आप लोग मेरे साथ ये चैलेंज कर रहे हो तो अभी तक आप जीत रहे हो या हार गए हो, ये जरूर सोचना, क्योंकि कई लोग शायद कुछ ही मिनट में बोल देते होंगे, लेकिन अगर आपने पूरा 10 मिनट बिना बोले निकाल लिया तो सच में आप भी इस चैलेंज के विनर हो। मुझे लगता है कि इस तरह के चैलेंज हमें खुद को कंट्रोल करना भी सिखाते हैं। कभी कभी शांत रहना भी जरूरी होता है। अब धीरे धीरे लग रहा है कि ये चैलेंज खत्म होने वाला है। सच बताऊं तो ये अनुभव थोड़ा अलग था। शुरुआत में लगा कि आसान होगा, लेकिन बीच में सच में मुश्किल महसूस हुआ। लेकिन आखिरकार मैंने कोशिश की और इस चैलेंज को पूरा करने की पूरी मेहनत की। अब आप लोग मुझे कमेंट में जरूर बताना कि क्या आप 10 मिनट तक बिना बोले रह सकते हो। और अगर आपने इस वीडियो के साथ ये चैलेंज ट्राई किया है तो ये भी बताना कि आप जीत गए या हार गए। अगर इस वीडियो को आप लोगों का अच्छा सपोर्ट मिला, अच्छे लाइक और कमेंट आए, तो अगली बार मैं इससे भी बड़ा चैलेंज करने की कोशिश करूंगा। शायद अगली बार 30 मिनट या 1 घंटे का साइलेंट चैलेंज करूं। वो तो और भी ज्यादा मुश्किल होने वाला है। अगर आप चाहते हो कि मैं ऐसा बड़ा चैलेंज करूं तो वीडियो को लाइक जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। दोस्तों, आखिर मिनट पूरे हो गए। सच बताऊं तो ये चैलेंज जितना आसान लगता है उतना बिल्कुल नहीं है। बिना बोले इतने समय तक शांत रहना सच में मुश्किल हो जाता है। कई बार ऐसा लगा कि बस बोल ही दूं, लेकिन मैंने खुद को कंट्रोल किया और चैलेंज पूरा कर लिया। अब आप मुझे कमेंट में जरूर बताना कि क्या आप 10 मिनट तक बिना बोले रह सकते हो। और अगर आपने मेरे साथ ये चैलेंज ट्राई किया है तो ये भी बताना कि आप जीत गए या हार गए। अगर इस वीडियो पर अच्छे लाइक और सपोर्ट मिलते हैं तो अगली बार मैं इससे भी बड़ा चैलेंज करने की कोशिश करूंगा, शायद 1 घंटे का साइलेंट चैलेंज। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।